गाइस तो आज आ गोटे ब्लॉग आपको स्वागत आम जीमा जेनटा कि पदमपुर पाखे अच्छे कुठी खोल बोली गोटे अच्छे वाटरफल छोटा तो सर बहुत लोग आसिक गले न तो से जगार आज ये देखमा केनता अच्छे आर जेनता रास्ता है तो नहीं कहन कहले नहीं सरी बोले 2-3 किलोमीटर तो पूरा एंता डंगर चलहावे रास्ता अच्छे बाकी रास्ता बने दीछन आसबार लगी जीमा केनता रास्ता अच्छे आके देख चलो पैन टिकट दिसला न पैन जिते सफा दिसी पीले भी कि फरक नहीं पड़े आमके पीबार पड़ा आमर बोतल 2टा बोतल पैन अच्छे सरी गले पी नेमा भी इटा पदमपुर नु 10 किलोमीटर आके है और सेनु 5 किलोमीटर जेनटा ये डोंगर ऊपर है 2-3 किलोमीटर जाए बाइक आसवा और तारपरे सेनो बाइक फ्री देकर चल चले आब डोंगर ऊपर तो फ्रेंड्स हमें जेते दूर आसुन चली चली जे हाँ लगान केते बेले पहुँचवा केते बेले पहुँचू बोल छूँ चले फिर भी पहुँची नहीं पारबा तो फ्रेंड्स देख बार थे आम दूर आसना पेन तीनू ले पेन जना नहीं बार बाकी तले पेन अच्छे ऊपर पेन नहीं न देख पास इन पेन पूरा मुंडे नहीं बार पूरा सुखा हेले से तले पेन बार से ठानु हेला आरु ऊपर की जिमा बोले आरु ऊपर भी पेन अच्छे जहाँ लगे आम पहुँची ना बाकी वाओ इटा से कुठी खोल जेनटा आगे आम आसछू
आमे जहाँ लगे पहुँची गना न साउंड सुनी पार्थुबे